एक हरे रंग का होशियार तोता पेड़ की डाल पर रहता था। पास ही एक छोटी सुनहरी चिड़िया अपना घोंसला बना रही थी। एक दिन तेज हवा चली और चिड़िया का घोंसला टूटकर गिर गया। चिड़िया बहुत दुखी हुई। तोते ने तुरंत सूखी टहनियाँ, पत्ते और घास इकट्ठी करके उसकी मदद की। दोनों मिलकर नया मजबूत घोंसला बना गए। चिड़िया ने खुशी खुशी तोते को धन्यवाद दिया। उस दिन से तोता और चिड़िया